है मेरा यहाँ पे बाल्समिक विनेगर। अब बाल्समिक विनेगर कंप्लीटली ब्लैकिश कलर का होता है। इसका जो टेस्ट होता है वो स्वीट एंड सार होता है। ये विनेगर जो हमारे सॉल्टी आइटम होते हैं, जैसे मेरे पार्मेसन चीज हो गया या मेरे बिटर आइटम होते हैं, ठीक है, जैसे मेरा रॉकेट लीफ के सैलेड्स हो गए, वहां पे बहुत ही बढ़िया जाता है। और इसका भी यूज हम लोग मैरिनेशन में या फिर जो हमारी सैलेड ड्रेसिंग में करते हैं। इवन बाल्समिक विनेगर का यूज बहुत ही ज्यादा हमारी जो प्लेटिंग के अंदर किया जाता है। बाल्समिक विनेगर को बहुत ज्यादा रिड्यूस किया जाता है, इसका रिडक्शन बनाया जाता है और प्लेटिंग के ऊपर अच्छी अच्छी लाइनिंग हमारी की जाती है। आप बोल सकते हैं ये बहुत ही ज्यादा वर्सेटाइल विनेगर है जो कि यूज होता है हमारी कॉन्टिनेंटल कुजीन के अंदर।